हेलो क्यूरियस लर्नर ऑफ क्लास 9, वेलकम टू द अनदर वीडियो ऑफ ज्योग्राफी। वी आर डूइंग नाउ चैप्टर 2, फिजिकल फीचर ऑफ इंडिया। दिस इज द लास्ट वीडियो ऑफ दिस चैप्टर। ऑलमोस्ट ऑल द वीडियोस, ऑल द टॉपिक्स हैज बीन अपलोडेड। प्लीज वॉच दैट ऑल एंड कम टू दिस वीडियो, स्टार्ट वॉचिंग दिस वीडियो, राइट? So, as you know that the objective goals, theory of plate tectonic, India's landmass, Gondwana land, formation of large basin, these all the topics we have completed. And today the topic which we are going to do, that is watch it, the last topic, the islands. The Bharat, India's islands, today we are going to discuss that what is the location of islands, where they located, their features. Everything we will know, come to know in detail. Okay, just wait a while. Here you can see, like what? This is what everybody knows that island. India has two groups of islands. One is what Andaman Nicobar, and another one is Lakshadweep, right? India has two group of islands. One is Lakshadweep in the Arabian Sea and Andaman Nicobar Islands in the Bay of Bengal. Where see? This is what Lakshadweep you can see, this side in Arabian Sea, and here Andaman Nicobar in Bay of Bengal, and this part is known as Indian Ocean. So let's discuss one by one about the islands in brief. First is Lakshadweep. Lakshadweep Islands covers an area of 32 square kilometers. The total area of Lakshadweep Island is how much? 32 square kilometers, and it got its name in the year 1973. In 1973, this island as named as Lakshadweep Island. The administrative headquarter of the Lakshadweep is Kavarthi. We can say capital city of Lakshadweep Island is what? Kavarthi Island. Kavarthi Island also a group of that was one of the island which is there considered as Lakshadweep. So everybody knows Lakshadweep Island is what, one of the union territory or not? This is one of the union territory. This group of islands is composed of small coral islands. These are the small coral islands are there. What is coral? We will come to know just after some time. This group of island is rich in terms of biodiversity like flora and fauna. Both we can find here. This is very rich in the biodiversity. Definitely water facilities are there. Rains will be there, and water, land also will be fertile. So it will be suitable for the flora and fauna. It is group of about 39 islands located near the Malabar coast of Kerala in the Arabian Sea. Everybody knows this is the coast of Malabar coast or not? Already we have studied Konkan, Canada, and Malabar coast. ये Malabar coast से लेकर यहाँ तक आपको बहुत सारे group of islands मिलेंगे. 39 islands को मिला के लक्षद्वीप island बना हुआ, right? इसके बाद दिस आइलैंड्स पर अर्लियर नोन एज लाखादीप, लाखादीप 1973 से पहले ये आइलैंड का नाम क्या था? लाखादीप. और 1973 से ये क्या बन गया? लक्षद्वीप. द पिटी आइलैंड, वो 39 आइलैंड जो है उनमें से एक है पिटी आइलैंड. वहाँ पे एक बर्ड सेंचुरी है, दिस इज वेरी फेमस. तो हम अंडमान निकोबार आइलैंड के बारे में जानते हैं. अंडमान निकोबार आइलैंड क्या है? Located in the Bay of Bengal near the Burmese coast. Burmese coast मतलब आपको ये समझ में आ रहा होगा, ये बर्मा कंट्री है. यहाँ पे बर्मा मतलब म्यांमार, जिसको हम बोलते हैं म्यांमार, यहाँ से नियर बोलते हैं कि अंडमान निकोबार नियर आता है, इसीलिए इसको बर्मीज कोस्ट बोलते हैं. दीज आइलैंड्स आर बिगर इन साइज एंड हैज मोर नंबर ऑफ आइलैंड्स. यहाँ पे बहुत सारे आइलैंड्स हैं. दीज आर अ ग्रुप ऑफ अबाउट 572 आइलैंड्स. कितने आइलैंड्स हैं? 572 आइलैंड्स मिलके अंडमान निकोबार बनाए हैं. दिस ग्रुप ऑफ आइलैंड कैन बी डिवाइडेड इनटू टू ग्रुप. वन इज अंडमान इन द नॉर्थ एंड इन द साउथ इट इज नोन एज निकोबार आइलैंड. मतलब यहाँ आपको
ये नॉर्थ वाले पार्ट को बोला जाता है अंडमान एंड साउथ वाले पार्ट को बोला जाता है निकोबार आइलैंड. दिस आइलैंड हैव अ स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस फॉर द कंट्री बिकॉज दिस ग्रुप ऑफ आइलैंड लाइज क्लोज टू द इक्वेटर. दे हैव इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट विथ हाई टेम्परेचर एंड हाई रेनफॉल. यहाँ इक्वेटर के नजदीक थोड़ा आता है इसीलिए इसका हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल होता है. क्लाइमेट चैप्टर में अच्छे समझेंगे इक्वेटोरियल रीजन क्यों ज्यादा हाई क्लाइमेट और हाई हाई रेनफॉल हाई टेम्परेचर वहाँ पे होती है. दीज आईलैंड आर लोकेटेड क्लोज टू इक्वेटर प्लस एक्सपीरियंस इक्वेटोरियल टाइप ऑफ क्लाइमेट. थिक फॉरेस्ट भी यहाँ पे हमको देखने को मिलता है इसको हम एवरग्रीन फॉरेस्ट बोलते हैं. राइट. This region has a dense forest cover. This island to have rich biodiversity flora and fauna. यहाँ पे आपको वो भी चीजें flora fauna मिल जाएगी क्योंकि लक्षद्वीप जैसा, क्योंकि यहाँ पे भी क्या जैसे मैं चीजें आपको बताया लक्षद्वीप के कॉन्टेक्स्ट में सेम चीजें आपको यहाँ पे भी मिल जाते हैं. दूसरा कोरल. कोरल क्या है देखो ये जो आपको चीजें दिख रही है ना कोरल आइलैंड जो हम देखे थे कोरल रीफ्स इसको बोलते हैं समुन्दर के नीचे वाले पार्ट को आपको देख रहे हैं. दिस पॉलिप्स आर शॉर्ट लिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच लिव्स इन कॉलोनीज. मतलब यहाँ एक कॉलोनीज में रहते हैं छोटे छोटे ग्रुप बना के. दे फ्लोरिस्ट इन सैलो एंड मड फ्री एंड वार्म वाटर्स. दैट मीन्स फ्लोरिस्ट मतलब यहाँ मड वर्ड कुछ नहीं होता है कीचड़ नहीं होती है. राइट. दे सिक्रेट कैल्शियम कार्बोनेट. यहाँ पे क्या होता है कैल्शियम कार्बोनेट होता है. द कोरल सिक्रेशंस एंड देयर स्केलेटन्स फ्रॉम द कोरल डिपॉजिट इन द फॉर्म ऑफ रिफ्स. यहाँ रिफ्स आपको दिख रहे होंगे रिफ मतलब थोड़ा उठा उठा आप मतलब अनरिवर्ड पार्ट जैसा होता है. दे आर मेनली थ्री काइंड बैरियर रिफ्स फ्लिंगिंग रिफ्स एंड द एटॉल्स. द ग्रेट बैरियर रिफ ऑस्ट्रेलिया इज गुड एग्जाम्पल ऑफ द फर्स्ट काइंड ऑफ कोरल रिफ. हमको फर्स्ट काइंड ऑफ कोरल रिफ ऑस्ट्रेलिया में मिलता है जिसको हम गुड वो ग्रेट बैरियर रिफ हमको वहाँ मिलते हैं ऑस्ट्रेलिया. राइट. एटॉल्स आर द सर्कुलर एंड हॉर्स शू शेप्ड कोरल रिफ. एटॉल्स कैसे होते हैं सर्कुलर होते हैं और हॉर्स शू शेप्ड कोरल टाइप को बोला जाता है उस टाइप का दिखते हैं हॉर्स टू टाइप. राइट. इसके साथ ही आपका ये आइलैंड पार्ट खत्म हुआ. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग. स्टे ट्यून्ड स्टे ब्लेस्ड.